चलो देखते हैं पीपल के पेड़ के नीचे की कहानी। हरे भरे खेतों, कच्ची गलियों और छोटे छोटे घरों से सजा एक सुंदर गांव था, सूरजपुर। वहीं रहते थे दो बचपन के साथी, गुड्डू और गुड़िया। दोनों की दोस्ती पूरे गांव में मिसाल थी। गुड्डू हमेशा खिलखिलाते चेहरे वाला भोला भाला लड़का था। उसे बैलगाड़ी चलाना और मिट्टी के खिलौने बनाना बहुत पसंद था। दूसरी ओर गुड़िया चंचल, हंसमुख और पढ़ाई में तेज थी। वह अक्सर गुड्डू को चिढ़ाती, तुम्हें तो बस मिट्टी में खेलना आता है, और गुड्डू मुस्कुराकर जवाब देता, अरे यही मिट्टी ही तो हमारी जान है। गांव के बीचों बीच एक पुराना पीपल का पेड़ था। कहा जाता था कि वहां बैठकर मांगी गई हर दुआ पूरी होती है। गुड्डू और गुड़िया रोज वहीं मिलते, बातें करते और खेलते। एक दिन स्कूल में अध्यापक ने सब बच्चों से कहा कि अगले हफ्ते गांव का भविष्य विषय पर चित्रकला प्रतियोगिता होगी। गुड्डू ने सोचा कि वह कुछ खास बनाएगा, मगर उसे समझ नहीं आ रहा था क्या। तब गुड़िया ने उसकी मदद करते हुए कहा, क्यों ना हम अपने गांव को ऐसे बनाएं जैसे सपनों में सोचते हैं। हरे भरे खेत, स्कूल, खेल का मैदान और खुशहाल लोग। गुड्डू को यह विचार बहुत अच्छा लगा। दोनों ने मिलकर रंगों से एक सुंदर चित्र बनाया। एक गांव जहां कोई दुखी नहीं था, सब खुशहाल थे। प्रतियोगिता में जब यह चित्र सबके सामने आया तो सभी ने तालियां बजाईं। अध्यापक ने कहा, तुम दोनों का सपना ही इस गांव का भविष्य है। धीरे धीरे गुड्डू और गुड़िया को एहसास होने लगा कि उनकी दोस्ती सिर्फ खेल और मस्ती तक सीमित नहीं, बल्कि उनके दिलों में एक दूसरे के लिए खास जगह है। एक शाम जब सूरज डूब रहा था और खेतों में हल्की सी हवा बह रही थी, गुड्डू और गुड़िया हमेशा की तरह पीपल के पेड़ के नीचे बैठे थे। गुड्डू ने हिम्मत करके कहा, गुड़िया, तुम्हारे बिना मैं अधूरा हूँ। जब तुम साथ होती हो तो सब कुछ आसान लगता है। गुड़िया शर्माते हुए मुस्कुराई और बोली, मुझे भी हमेशा लगता है कि तुम्हारे बिना मेरी हंसी अधूरी है। दोनों ने उस पुराने पीपल के पेड़ के नीचे कसम खाई कि जैसे उनके सपनों का गांव खुशहाल रहेगा, वैसे ही उनका साथ भी हमेशा कायम रहेगा। गांव वाले उनकी मासूम मोहब्बत देखकर मुस्कुराते और कहते, गुड्डू गुड़िया की जोड़ी तो खुद भगवान ने बनाई है। समय बीता, लेकिन उनकी प्यारी प्रेम कहानी उसी गांव की गलियों में, खेतों की हरियाली में और पीपल के पेड़ की छांव में हमेशा जिंदा रही।